क्या आपको पता है दुनिया में कुछ जगह ऐसी है जो कि आसमान और ज़मीन से डायरेक्ट कनेक्शन रखती है और इन जगहों को पोर्टल कहा जाता है डिमेंशन कहा जाता है और आपको ख़ास बात बताओ कि इनका जिक्र क़ुरान हदीस के अंदर आया है जहाँ से कुछ चीज़ें आसमान से ज़मीन की तरफ आती है तो कुछ ज़मीन से आसमान की तरफ जाती है इनमें से कुछ पोर्टल तो ऐसे है जो कि पास्ट के अंदर यानी जमान माजी के अंदर खुल चुके हैं और वहाँ से चीज़ें नीचे आ चुकी है और ऊपर भी जा चुकी है और कुछ पोर्टल ऐसे हैं जो कि कयामत से पहले यानी कि फ्यूचर के अंदर खुलने वाले हैं तो चलो इस वीडियो के अंदर आपको इन बारह पोर्टल के बारे में बताऊँ जिनका जिक्र कुरान और हदीस के अंदर आया है और उनमें से अक्सर जगह पे मैं जा चुका हूँ जिनमें से हर एक जगह की एक अलग फीलिंग है जो कि मैं आपको महसूस तो नहीं करा सकता लेकिन आपको इस वीडियो के ज़रिए से कुछ हद तक के मैं आपको बता सकता हूँ तो बने रहिए मेरे साथ में इस वीडियो के आखिर तक के हम जानेंगे कुरान और हदीस में जो बारह पोर्टल मेंशन किए गए हैं ऐसे तो और भी है लेकिन मैंने इस वीडियो के अंदर सिर्फ बारह को खास करके आपके सामने पेश किया है और ये बात जो मैं कर रहा वो एक प्लैनेट से दूसरे प्लानट पे जाने की नहीं बल्कि हम आसमानों पे जाने की बात कर रहे हैं आसमान है क्या अगर साइंस के हिसाब से देखा जाए तो उनके नज़दीक आसमान कोई फिज़िकल चीज़ नहीं है ये जो ब्लू हमें नज़र आता है ये तो एटमॉस्फेयर की वजह से नज़र आता है उसके ऊपर हम जाएँगे तो वहाँ पर काला अंधेरा हो जाता है जिसे हम स्पेस कहते हैं लेकिन आसमान के बारे में कुरान और हदीस में बताया गया है कुरान में 310 सौ दस मरतबा आसमान का ज़िक्र आया है कुरान में हम देखेंगे और पूछेंगे कि आसमान कितने हैं तो कुरान ने जवाब दिया कुल मरब सब। पूछो उनसे साथ आसमान के रब के बारे में कि आसमान कैसे है वातलब के आसमान झाले वाला है फिर समा आसमान के अंदर बरूज है आसमान क्या है आसमान अल्लाह की मखलूक है इन्ना अरुदन अमानतम जिबाल के हमने अपनी अमानत को पेश किया आसमान पर ज़मीन पर और पहाड़ों पर फबैना तमाम ने इनकार किया इनकार किया मतलब कि ये अल्लाह की मखलूक़ है आसमान के अंदर रास्ते है वफ़ीहातीबा आसमान खोले जाएंगे और उसके अंदर दरवाजे होंगे दरवाज़ा नहीं बल्कि बहुत सारे दरवाजे होंगे और भी बहुत कुछ आसमान के बारे में बताया है जैसे कि मैंने बताया कि 310 सौ दस आयत है आसमान के बारे में तो तमाम तो मैं यहाँ पर बयान नहीं कर सकता चंद आपके सामने बताई है अब हदीस के अंदर आसमान के अंदर रास्तों के बारे में क्या बताया गया है मुस्लिम की हदीस है कि एक मरतबा जब रईला सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में बैठे हुए थे तो एक ज़ोरदार आवाज़ आई जैसे कि कोई दरवाज़ा खुला तो जबरा ने ऊपर देखा और फिर कहा कि आसमान में एक दरवाज़ा खोला है जो आज से पहले कभी नहीं खोला गया था और उस दरवाज़े में से एक फ़रिश्ता दुनिया के अंदर आया है जो आज से पहले इस दुनिया में कभी नहीं आया था तो इससे पता चला कि आसमान के अंदर बहुत सारे दरवाजे हैं बहुत सारे रास्ते हैं कुछ रास्ते ऐसे हैं जो कि सिर्फ ख़ास फरिश्तों के लिए है कुछ रास्ते ऐसे हैं जहाँ से तमाम फरिश्ते आते हैं और अलग अलग चीज़ें आती है इसे हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे तो सबसे पहले मैं आपको एक ऐसे पोर्टल के बारे में बताऊँ जहाँ से चीज़ें आया जाया करती थी और उसके बाद में आखिर में आपको बताऊँगा ऐसे पोर्टल के बारे में जहाँ से इंसान ऊपर जाते हैं और इंसान नीचे आते हैं और क़यामत के दिन तमाम इंसान वहाँ से ही ऊपर जाने वाले हैं सबसे पहला पोर्टल बताने के लिए मैं आपको लेके जाऊँगा आदमी साम के औलाद के, के वाक़े में हाबिल और काबिल हम सब को उनका वाक़ मालूम है कि हाबिल और काबिल दोनों अपने वालिद के पास में मसला हल करने के लिए गए थे आदम सलाम ने कहा कि तुम दोनों कुर्बानी करो जिसकी कुर्बानी की जाएगी उसकी शादी इसके साथ में की जाएगी तो हाबिल ने भी कुर्बानी दी काबिल ने भी कुर्बानी दी और उस ज़माने के अंदर कुर्बानी रखी जाती थी एक पहाड़ के ऊपर एक चटान के ऊपर और कुर्बानी कबूल होने का रास्ता क्या था कि आसमान से एक आग आती उस कुर्बानी को जला देती या फिर उस कुर्बानी को आग ले जाती और जिसके कबूल न होनी होती वो वहाँ ही पड़ी रहती तो आग का आसमान से आना इस कुर्बानी को ले जाना या फिर जला देना ये एक पोर्टल है और ये पोर्टल आज किधर है ये पोर्टल है आज कुत सखरा यानी कि डोम ऑफ द रॉक के अंदर ये वही चट्टान है जहाँ से कुर्बानी कबूल होने के लिए आ गया करती और कुर्बानी को ले जाया करती सिर्फ हाबिल और काबिल की नहीं बल्कि उसके बाद में बहुत लंबे अरसे तक की यह सिलसिला चलता रहा बल्कि हमारी उम्मत के अंदर आप सब फ़रमाया कि ये सिलसिले को बंद कर दिया गया और हमारी उम्मत में इजाज़त दी गई कि गोश को भी खा सकते हैं सदका भी कर सकते हैं तो ये था सबसे पहला पोर्टल अब मैं आपको ले जाऊँ मूसा आलम के ज़माने में जब अल्लाह ताला ने मूसा सलाम को नबूवत देने के लिए बुलाया तो कहाँ बुलाया तूर सीना के ऊपर और सिर्फ नबूत ही नहीं दी बल्कि अल्लाह तू साम को तौरात भी दी और हमारे नबी सली वसल्लम की तरह नहीं कि वही आप पर आया करती थी और आप याद कर लेते या फिर लिखवा लेते बल्कि पूरी की पूरी तौरात फिज़िकल मू सल सलाम को दी गई तो ये वो जगह है जहाँ से तोरा फिज़िकल आपको दी गई तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर दो और ये जगह कहाँ पर है मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया ईजिप्ट की सीरीज़ के अंदर ये जगह है ईजिप्ट और फ़लस्ती के बॉर्डर के ऊपर माउंट सिनाई जिसका नाम है और यहाँ की फीलिंग के बारे में बताओ तो मैं आपको बयान नहीं कर सकता कि यहाँ की एक अजीब कैफियत होती है क्योंकि यहाँ पर अल्लाह ताला की तजल्ली भी जाहिर हुई थी तो यहाँ पर मेरे अल्फाज नहीं निकल रहे थे आप इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं एक ऐसी कैफियत तारी हो चुकी थी कि रोना आ रहा था और ज़बान रुक चुकी थी और एक तो यहाँ पर कैफियत भी ऐसी है यहाँ पर आके अगर आप वीडियो बनाओ यहाँ पर खड़े रहो कप कभी इसी होने शुरू हो जाती है कि बोलने जा आवाज़ नहीं निकलती क्योंकि वो मकाम है कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर ख़ुद अपनी तजल्ली को ज़ाहिर फरमाया था अब मैं आपको मूसा सलाम का ही एक दूसरा वाक्य बताऊँ जो कि था मूसा और उनके एक शागिद यूशा सलाम का वाक्य जब मूसा सलाम ने अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट की कि हमें खिज़ सलाम के बारे में बताओ तो अल्लाह ताला ने बताया जिसका जिक्र कुरान के अंदर मौजूद है तो मूसा सलाम और यूषा सलाम निकले साथ में और साथ में इन लोगों ने तोशा ले लिया था तोशा यानी कि रास्ते में खाने का सामान और वो सामान क्या था मछली कुरान में मूसा सलाम ने कहा मूसलीफ़त अब रोहत अब लोग मजमा अलबर अब अमजिया हकूबा मैं हरगिज़ यहाँ पर हार नहीं मानूंगा जब तक कि वो दो जमा होने वाली नहर को पानी लूँ क्योंकि वहाँ से खजा सलाम को पानी का रास्ता मिलने वाला था और जब ये लोग उस जॉइंट होने वाले रिवर पे पहुँचे फलमा बलगा मजमा बन हिमा नसी तुम तो इन लोगों ने उस मछली को भूल गए क्या ताला ने कहा था कि वो दो दरिया वहाँ पर मिलेंगे उस जगह पर आपको ख़िज़ा आल सलाम मिलेंगे और जब ये दो जॉइंट होने वाली जगह आई तो वो मछली वहाँ पर कूद गई और वो दरिया के अंदर चली गई और ये लोग भूल गए और जब वो थोड़ा और आगे निकल गए फिर जब बाद में याद आया कि वो मछली के बारे में तो फिर यूशा आलम ने कहा कि वो तो पीछे रह गई तो मूसा आलम ने यू टर्न लिया और वहाँ पर उस जगह के पास गए तो ये जो मछली गायब हुई थी ये तीसरा पोर्टल था जो कि इस दरिया के अंदर था अब आप बोलोगे कि पोर्टल तो आसमान के ऊपर आपने शुरू में कहा कि ज़मीन और आसमान का कनेक्शन है तो आपको बताओ ये पोर्टल दरिया के अंदर था और ये दरिया कौन सी थी ये दरिया नील जो कि आगे जाके एक दूसरी दरिया से मिल जाती है और दरिया नील के बारे में नबी अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चार नहरें चार नदी जन्नत की है कौन कौन सी दो तो जन्नत के अंदर है सहान जेहान और दूसरी दो एक है नील इजिप्ट के अंदर और एक है फराद इराक़ के अंदर तो ये जो जन्नत से नहर बह रही थी यहाँ पर इस नहर के अंदर पोर्टल है जो कि डायरेक्ट पहुँचता है जन्नत तक के क्योंकि ये जन्नत से आसमान से आ रही थी तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर चार और दूसरा एक पोर्टल जो कि मैंने आपको इराक़ के अंदर बताया वो है दरिए फ़ुरा इसके बारे में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले इसका पानी सूख जाएगा और इसके अंदर से सोने निकलेंगे लोग इसके लिए लड़ने लगेंगे तो ये भी एक पोर्टल है जहाँ से सोना निकलने वाला है तो ये हो गए हमारे पाँच पोर्टल अब मूसा सलाम के ज़माने में जब मूसा सलाम बनी इसराइल को फिरौन से बचाते हुए कनान की तरफ निकले यानी कि फ़लस्तान की तरफ निकले अर्द मुकदसा की तरफ निकले तो रास्ते के अंदर इन्हें भूख लगी तो इन्होंने मूसा सलाम से रिक्वेस्ट की कि हमारे लिए खाने का इंतज़ाम करो तो अल्लाह ताला ने इनके लिए मन्ना वसलवा उतारा और ये कहाँ से उतारा आसमान से पोर्टल से रेडीमेड खाना रोज़ाना आता था इनको बस पकड़ना है और खाना है तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर छः और ये पोर्टल किधर है जो कि इजिप्ट और फ़लस्ती के बीच वाला एरिया है यहाँ पर भी मैं जा चुका हूँ आपको मैंने वीडियो में बताया अब मैं आपको ले चलूँ मरियम सलाम के ज़माने में ये पोर्टल भी खुला था खाना लाने के लिए कुरान में इसका भी जिक्र है दखला ज़करील महराब वारिस का कि जब भी जकरिया सलाम मरियम सलाम के हजरे के अंदर दाखिल होते तो देखते कि इनके पास तो रोज़ाना खाने की चीज़ होती है फ़्रूट होते अलग अलग चीज़ होती है बिन मौसम वाले और ज़कर सलाम ने पूछा भी मरियम से अन्ना लकी हादा कि ये कहाँ से आते हैं तुम्हारे पास तो उन्होंने जवाब दिया कौलत हुआ अमीन आन दिल्ला कि अल्लाह के जानब से आते हैं और ये जादू के तौर पर नहीं आते बल्कि आसमान से पोटल की तरह से यहाँ पर रोज़ाना मरमल सलाम के पास में फ़्रूट फल खाने पीने की चीज़ आती इन अल्लाह हरजुकमाशा ब़ैर हिसाब के अल्लाह ताला जिसको चाहे बगैर हिसाब रोज़ी देता है तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर सात और यह पोर्टल किधर है यह भी है जरूसलम के अंदर मस्जिद अक्सा के अंडरग्राउंड में वहाँ पर मरियम सलाम का सलाम का एक खुजरा था वहाँ पर ही ये वाक़ पेश आता था अब मैं आपको ले चलूँ ईसीम के ज़माने में ईसा सलाम बड़े हुए नबी बने तो उनके हवारी ने ईसा सलाम से सवाल किया इन माँ क्या तुम्हारा रब इस बात की ताकत रखता है कि हमारे लिए आसमान से एक दस्तरखान भेजे तो ईसा सलाम ने कहा इतकल्ला इनकुन तुम मिनला से जरो अगर तुम मोमिन हो तो उन्होंने कहा कहादिनू बुना क्या हम इसमें से खाना चाहते हैं और अपने दिल को इतमिनान देना चाहते हैं व ना और साथ साथ में हम जान भी लेंगे वेरीफाई कर लेंगे कि आप सच्चे नबी है और हम इसके गवाह बन जाएंगे तो ईसा सलाम ने समझाया देखो अल्लाह अगर किसी के मांगने पर कोई चीज़ देता है और उसके बाद में वो इसका इनकार करते हैं तो फिर अल्लाह तुम्हारा खतरनाक अजाब देता है तो उन्होंने जिद की तो अल्लाह तीसा आलम के हवालों के लिए दस्तरखान उतारा तो ये कहाँ से उतरा एक पोर्टल से उतरा और ये जगह कहाँ है ये भी जेरूसलम के अंदर मौजूद है जहाँ पर ईसा आल सलाम मुकीम थे तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर आठ तो अब तक के जितने भी पोर्टल बताए गए हैं यहाँ पर चीज़ के आसमान से जाने और आसमान से आने के बारे में बताया गया है लेकिन अब आगे के जितने भी पोर्टल बताए जाएंगे यहाँ से इंसान ऊपर गए हैं और इंसान नीचे आने वाले हैं ईसा आल साम के बारे में जब लोगों ने उन्हें मारने का इरादा किया तो अल्लाह ताली सलाम को आसमान पर उठा लिया कुरान में कुरानीसा इन्नी मुतवफ़ी वाफ यो का इलाई कईसा कि मैं तुझे अपनी जानब उठा लूँगा अब ये कहाँ से उठाया ये जगह अभी यहाँ जैरूसलम के अंदर मौजूद है जहाँ से ईसा आल सलाम को अल्लाह आसमान पर उठा लिया तो ये भी एक बड़ा पोर्टल है अब यहाँ से इंसानों का पोर्टल शुरू होता है पहले चीज़ों के ज़रिए से पोर्टल को इस्तेमाल किया जा रहा था अब इंसानों को आसमान पर उठाया गया तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर नौ उसके बाद में आपने दज्जाल और याजूज और माजूज के बारे में सुन रखा है ये लोग भी इस एरिया के अंदर कहीं छुपा के रख दिए गए हैं क़ायमत से पहले पहले इन्हें जाहिर कर दिया जाएगा पोर्टल के ज़रिए से और ये भी मौजूद है यहाँ फ़लस्तन के अंदर हदीस में आता है कि ईसा सारे सलाम दज्जाल को मकाम लु के अंदर मारेंगे मकाम लु किधर है फ़लस्तन के अंदर तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर दस अब मैं आपको ले चलता हूँ सलाम दोबारा जब लौटेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि किसी सलाम क़यामत से पहले पहले लौटेंगे कहाँ पर दमिश के अंदर और ये दमिश कहाँ पर है आज जिसे हम सीरिया के नाम से जानते हैं तो सलाम का जो पोर्टल लौटने का होगा वो अलग होगा जहाँ से गए थे वो जरूसलम के अंदर था और जहाँ पर लौटने वाले हैं वो है सीरिया के अंदर तो ये हो गया हमारा पोर्टल नंबर 11 अब मैं आपको एक सबसे बड़े पोर्टल के पास में लेके जाने वाला हूँ जो कि है हमारा आखिरी पोर्टल जिसे हम मराज के नाम से जानते हैं मराज का वाक्य कुरान में है हदीस में है सुबहानली असराबदही मस्जिद हराम इला मस्जिद इलामस्जिद तो ये सफ़र शुरू हुआ था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का से लेके मस्जिद अक्सा तक के सबसे पहले अब जब आप मस्जिद अक्सा में पहुँचे तो यहाँ पर अम्बिया आ सलाम सफ़ में खड़े हुए थे आप ने तमाम अम्बिया को नमाज़ पढ़ाई ये तो ठीक है आपने सब सुन रखा है लेकिन अम्बिया सलाम यहाँ पर आए कैसे तमाम तो इस दुनिया से चले गए इतने सारे अम्बिया आ सलाम एक लाख चौबीस हज़ार के ऊपर अम्बिया सलाम यहाँ पर आए कैसे अभी तक आपली वम ने महाराज का सफ़र शुरू भी नहीं किया उससे पहले ये तमाम अम्बिया नीचे सफ़ लगा के खड़े हुए हैं तो ये तमाम अम्बिया को नीचे लाया गया इस पोर्टल के ज़रिए से और ये जगह मैं आपको बताऊँ इस वीडियो के अंदर यहाँ पर भी मैंने दो रात नमाज अदा की है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े रहकर तमाम अम्बिया आल सलाम को नमाज़ पढ़ाई है तो यहाँ की कैफ़ियत भी एक अजीब कैफियत होती है तो ये तो हो गया ये बारवा पोर्टल जहाँ पर अम्बिया आ सलाम को नीचे लाया गया अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र शुरू किया मेराज का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सीढ़ी लगाई गई आपने फ़रमाया कि ऐसी खूबसूरत चीज़ मैंने इससे पहले देखी नहीं जो कि एक तरफ़ सुनहरी थी और दूसरी तरफ चांदी की थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पोर्टल में जाने के रास्ते के बारे में बात कर रहे थे अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहाँ नीचे ही है और उससे पहले तमाम अम्बिया आल सलाम को वापस से अपनी जगह पर पहुँचा दिया गया कैसे पता चला क्योंकि जब आप सलील्हु वसम पहले आसमान पर पहुँचे तो नबी को पाया दूसरे आसमान पे पहुँचे तो दूसरे नबी को पाया तीसरे आसमान पे, मतलब कि ये लोग पहले से वहाँ पर पहुँचा दिए गए इस पोर्टल के ज़रिए से और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपज का सफ़र किया यहाँ तक कि आप पहुँचे सिद्दतुल तहा पर जहाँ से दुनिया के तमाम अमूर नीचे आते हैं तो सबसे बड़ा पोर्टल जो है इस एरिया के अंदर है जहाँ से सब चीज़ नीचे आती है और बहुत सारी चीज़ें ऊपर जाती है क्योंकि एक सवाल हमारे दिमाग में ये भी आना चाहिए कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से डायरेक्ट सातों आसमान तक के क्यों नहीं ले गए पहले मक्का से मजीद अक्सा ले गए उसके बाद में फिर वहाँ से ऊपर ले गए तो इसकी दो वजह है सबसे पहली वजह तो यहाँ पर एक सबसे बड़ा पोर्टल है यहाँ से तमाम उमूर ऊपर जाते हैं नीचे आते हैं ठीक है और दूसरी वजह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अल्लाह रजील्ला तह ने पूछा कि हमें मुकद्दस के बारे में कुछ बताओ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अरुदलमह शर वलम शर कि ये जगह जमा होने की है और उठाए जाने की जगह है मतलब कि क़्यामत के दिन तमाम लोगों को यहाँ पर जमा किया जाएगा इस एरिया के अंदर और तमाम लोगों को इसी एरिया के ज़रिए से उठाया जाएगा इसी पोर्टल के ज़रिए से उठाया जाएगा और ये जो महराज का सफ़र था इसके अंदर तमाम क़यामत के हालात बताए गए हैं मरने के बाद जो कुछ होने वाला है जन्नत के हालात जहनम के हालात बताए गए हैं तो ये जगह भी बताना ज़रूरी था कि यहाँ पर तमाम को जमा किया जाएगा इसी वजह से आप वसल्लम को डायरेक्ट मक्का से ऊपर नहीं ले गए बल्कि पहले यहाँ पर अक्सा अल मुकद्दसा में लाया गया और ये कयामत की जगह बताई गई कि यहाँ पर लोग जमा होंगे और यहाँ से ही ताला तमाम लोगों को उठाएगा तो सोचो कितना बड़ा पोर्टल होगा और आप सर सर ने इसी हदीस के अंदर फ़रमाया कि जब ये दरवाज़ा खोला गया कि जब मैं ऊपर चढ़ रहा था तो मैंने देखा कि बारह हज़ार फरिश्तों ने इसे खोला मतलब कि इतना बड़ा पोर्टल है जिसे बारह हज़ार फरिश्तों की ताकत लगी खोलने के लिए तो ये हो गया हमारा बारवा पोर्टल और आपको बताओ ये तमाम जगह कोई कहानी किस्सा फेरी टेल नहीं है बल्कि कुरान और हदीस में इनका जिक्र किया गया है तमाम की दलील मैंने आपको यहाँ पर बताई कुरान के ज़रिए से हदीस के ज़रिए से और भी बहुत सारे वाक़ हदीस के अंदर मिलते हैं लेकिन मैं तमाम को इसके अंदर कवर नहीं कर सकता इनमें से कौन से पोर्टल सबसे ज़्यादा आपको टच हुए सबसे ज़्यादा आपको फ़ील हुए आप कमेंट करके ज़रूर मुझे बताना और इन में से आप कौन सी जगह पर जाकर विज़िट करना चाहोगे तो मैंने मेहनत करके रिसर्च करके आपके सामने ये चंद पोर्टल बताए हैं उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे अगर आपको पसंद आए हैं तो अपनी फैमिली के साथ में दोस्तों के साथ में शेयर करें मिलते हैं किसी अगले ब्लॉग में असलम